नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सागर। आपका स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके पास कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है, जैसे कि मेरे पास सैमसंग का S9 प्लस है, तो गाइज़ यहाँ पे हम बात करेंगे कि अगर हमें नोटिफिकेशन साउंड हमारे मनपसंद अगर हमें लगाना है तो हमें सैमसंग इसकी परमिशन नहीं देता है गाइज़। हमें बाय डिफ़ॉल्ट जो सैमसंग के नोटिफिकेशन साउंड है वही सेट करने पड़ते हैं। तो गाइज़ आज के वीडियो में हम देखेंगे कि हम एक छोटे से एप्लीकेशन का यूज़ करके एक छोटे से ट्रिक से कैसे अपने मनपसंद जो है नोटिफिकेशन साउंड सेट करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे एक छोटी सी ट्रिक है। आपको इसके लिए प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको गाइज़ रिंग्स एक्सटेंडेड करके एक एप्लीकेशन है, उसे इंस्टॉल करना है। उसके बाद गाइज़ ये एक्चुअली इंस्टॉल करने के बाद ये जो एप्लीकेशन है आपके ऐप ड्रॉवर में नहीं आएगा, मतलब जो आपके ऐप की लिस्ट है उसमें ये आपको नहीं दिखाई देगा। तो आपको लगेगा ये इंस्टॉल हुआ है या फिर नहीं हुआ है, ऐसा कन्फ्यूजन रहेगा। तो ऐसा कुछ नहीं है गाइज़, ये एप्लीकेशन डायरेक्ट सेटिंग्स में दिखता है, ऐप ड्रॉवर में आपको नहीं दिखेगा। उसके बाद गाइज़ आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन साउंड अपने मनपसंद लगाने के लिए आपको सिंपली सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाके आप जैसे नॉर्मली सेट करते हैं वहाँ पे जाके आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक करके देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड करके ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है। ओके, उसके बाद आपकी जो सिम कार्ड्स रहेंगे, 2 या 1 सिम कार्ड, अगर सिम कार्ड पे क्लिक करोगे तो आपके पास 2 ऑप्शन आएंगे, एक रिंग्स एक्सटेंडेड और मीडिया स्टोरेज। जब आप मीडिया स्टोरेज पे जाओगे तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो सैमसंग के नोटिफिकेशन साउंड है वही आपको दिखेंगे। अगर आप रिंग्स एक्सटेंडेड में जाते हो तो देखिए गाइज़ यहाँ पे ये एक पेज, इसका होम पेज है। इस एप्लीकेशन में गाइज़ इतना ही है और कुछ नहीं है इसमें। यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं जहाँ पे ये मीडिया स्टोरेज का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है और उसके ऊपर है बिल्ड इन रिंगटोन्स। बिल्ड इन रिंगटोन्स में आप जाओगे तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट रिंगटोन्स मिलेंगे। और अगर आप मीडिया स्टोरेज में जाते हो, मीडिया रिंगटोन्स में, तो देखिए आपकी जो डाउनलोड की हुई जो म्यूज़िक है वो आपको यहाँ पे शो करेगी। तो जैसे कि गाइज़ मैंने यहाँ पे जारविस का जो साउंड है वहाँ पे सेट किया है मैसेजेस के लिए, मतलब जब मैसेज आता है तो जारविस बात करता है। तो गाइज़ यहाँ से आपको ओके कर देना है। ऐसे ही सेम गाइज़ आपको सिम 2 के लिए भी आपकी मनपसंद जो है रिंगटोन सेट करनी है, नोटिफिकेशन साउंड। तो रिंगटोन कोई भी लगा सकते हैं, इसके लिए हमें परमिशन है। सैमसंग इसमें कोई भी बाय डिफ़ॉल्ट अपना साउंड नहीं रखता। हम रिंगटोन्स में मनपसंद जो हमारे रिंगटोन है वो लगा सकते हैं। उसके बाद गाइज़ आपका एक क्वेश्चन रहेगा कि अगर हमें ये एप्लीकेशन डिलीट करना है तो कैसे करेंगे। तो गाइज़ इसके 2 ऑप्शन हैं। देखिए यहाँ पे अगर एप्लीकेशन में जाते हैं, एप्लीकेशन में गाइज़ जाने के बाद यहाँ पे अगर आप सिंपली सर्च करोगे ना रिंग्स एक्सटेंडेड करके, तो देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन आ गया। यहाँ से आप सिंपली इसे अनइंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद प्ले स्टोर में जाके भी आप अगर सर्च करोगे ना रिंग्स एक्सटेंडेड, तो यहाँ से भी आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। ऐसे ही गाइस आप आपके मनपसंद जो है वो रिंगटोन नोटिफिकेशन साउंड है वो आप सेट कर सकते हो। तो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया, आपके लिए हेल्पफुल रहा, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। तो इसी के साथ गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।